student of class rape. Part 5. In my previous video, part 4, there is some little mistake. My camera fell down. So, I revise this topic again. HCF by long division method. Page number 26. Question number. On page number 26, there are sums. Find the HCF of the following using long division method. Sums hai, isme total 20 sums hai beta. You have to done 10 sums. आपको इसमें से 10 sums करने हैं. Do sums 1 to 10. आपके फिर कॉपी में 1 to 10 करने हैं और बाकी के जो 10 left हैं वो आपको प्रैक्टिस करनी है इन योर रफ नोटबुक. नाउ आई टेक सम एग्जांपल फ्रॉम 1 to 10. लाइक क्वेश्चन नंबर 6, 16 and 230 बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड. 16 इज स्मॉलेस्ट नंबर, सो 16 इज आर डिविजर एंड 230 इज आर डिविडेंड. नाउ 16 वन जा 16 माइनस 3 माइनस 6 इज नॉट पॉसिबल, सो 13 माइनस 6 7 ऊपर से आ गया 0. नाउ 16 5 जा कितना होता है 80, सो 16 4 जा 16 4 जैसे करेंगे हम 64. सिक्सटीन फोर या 64 माइनस किया या 10 माइनस 46. 6 इज नॉट डिविजिबल बाय दिस 16 बिकॉज 6 इज स्मॉल. अब हमारा ये 6 और ये 16 में से 6 स्मॉल है, तो 6 हमारा क्या हो गया डिविजर और ये 16 कहाँ आ गया हमारा डिविडेंड की जगह. 16 टू जा 12, 16 थ्री जा 18, 16 टू जा 12, हियर कम 3. Now in this 6 and this 3, which one is small? This 3 is small, so this 3 is become our dividend, sorry divisor, and this 6 become dividend. Then 3 2 ja 6. So our HCF of 16 and 230 is 3. Understood class? One more example. One more example is ten sum. 891 and 1377. These are the number. We have to find the HCF of these numbers. So 891 is smallest number, then 1377. So 891 is our divisor and 1377 is our dividend. Divide it. 7 minus 1 is 6, 7 minus 9 is not possible, so it is 17. 17 minus 9 is 8, 2 minus 8 is not possible, so 12 minus 8 is 4, 486. Now, forget this, we have two numbers, this is our divisor and this is our remainder. Then, remainder is small. So this remainder become our divisor and 891 become our dividend. Now
486 2 कितना होता है? आप इस रफ स्पेस में आप करके देखिए, 8 2 12 1 8 2 6 7 1 2 4 8 और 1 9 972 क्या हुआ हमारा 891 से बिग हुआ, तो हम ये 2 पे नहीं 1 पे ही जाएंगे। नाउ 11 माइनस 6 इज 5 8 माइनस 8 इज 0 8 माइनस 4 इज 4। नाउ इन दिस नंबर, दिस इज आर डिविडेंड, दिस इज आर डिवीजर एंड दिस इज आर रिमाइंडर, विच वन इज स्मॉल? दिस वन। सो ये हमारा क्या बन गया? डिवीजर, और 486 हमारा डिविडेंड। नाउ 400 405 1 405 6 minus 5 is 1 8। नाउ 81 become divisor and 405 become our dividend. Now 81 fives are 405. So the HCF of 891 1377 is 81. Do practice beta. More on finding the HCF by long division method. More on means more than two numbers. अभी तक हमने जो example किए वो only two digits लिए थे हमने, कि HCF find करना long division method से। अब हम क्या करेंगे? More on two digits. By long division method, more on two digit, मतलब दो digit से भी ज़्यादा HCF अगर find करना हो तो हम क्या करेंगे? Long division method से हम कैसे find करेंगे उसको? For example, there is a number, for example 2340, and third number is 2875. First we find the HCF of any two number. हम किसी भी दो number को लेके पहले उसका HCF find करेंगे, जैसा हम अपने previous करते आ रहे हैं। 250 is our divisor and 2350 is our divisor and 2340 is our dividend. 2051 is 2050. 14 minus 5 is 9. Here 2 is as it is. Now 290 is our divisor and 250 is our dividend. Now check 297 0. Now 20 ones are 20, then 24 are 80. Now this 10 is our divisor and 20 is our dividend. 10 2 are 20. So the HCF of HCF of 2050 and 2300.
340 is 10. इनका हमारा क्या है 10. देन वी फाइंड द HCF ऑफ थर्ड नंबर. अब हमें क्या करना है, अब हमें थर्ड नंबर जो हमारा क्या है 2875, इसका हमें HCF फाइंड करना है. देन वी फाइंड द HCF ऑफ द थर्ड नंबर एंड द HCF ऑफ द फर्स्ट टू नंबर. अब हमें क्या करना है, इस 10 को लेकर जो हमारे टू नंबर्स का HCF है और थर्ड हमारा जो नंबर है इसको लेकर हमें डिवाइड करना. नाउ 2875 divided by 10. Now this 10 and 5 is small, so 5 is our divisor and this 10 is our dividend. 5 to 10, so this 5 is HCF of 2050 2340 2875 is 5. हमारा इन तीनों को डिवाइड करके जो HCF आ रहा है, जो कॉमन मल्टीपल आ रहा है, वो कॉमन फैक्टर जो आ रहा है वो हमारा क्या आ रहा है 5. अंडरस्टूड क्लास? फॉर एग्जांपल फ्रॉम पेज नंबर 27. पेज नंबर 27 के आपके सम्स दे रखे हैं. फाइंड द HCF ऑफ द फॉलोइंग, जिसमें आपके मोर ऑन टू नंबर से ज़्यादा नंबर्स होने से. तो I take one example of question number 7. Number is 216, 1260, 540, 252. 4 digits हैं, इनका हमें क्या करना है, find HCF by long division. फाइंड करना है इन दिस फर्स्ट वी फाइंड द HCF ऑफ एनी टू नंबर. फर्स्ट वी फाइंड द HCF ऑफ एनी टू नंबर. हम इन टू नंबर्स को लेके HCF फाइंड करते हैं. 216 इज डिवाइडेड बाय 1260. So 216 5 is 1080. मैं आपको ये भी बता रखा है कि आप कैसे फाइंड कर सकते हो कि आप फर्स्टली किससे डिवाइड करोगे. ये 5 है, ये 2 है, 5 2 जा 10. और अगर आप 6 से करते हो तो 6 2 जा कितना हुआ 12. इट मीन्स 16 6 जा 96 होता है. तो यह इससे बड़ा नंबर आ गया, तो हम इससे क्या छोटा नंबर ले लेंगे, 5 2 जा 10. नाउ माइनस 0, 6 - 8 इज नॉट पॉसिबल, सो इट वाज 16 - 8 इज 8, 1. नाउ 180 इज स्मॉल स्मॉलर टू द 2016. So 180 1 180. 11 - 8.
types of so HCF of 216 and 1216 is 36. अब हम जो next हमारा HCF find करेंगे वो इस 36 और next number को लेंगे. 36 is divided by 540. 36 one ya 36. 40 minus 6 is 8. Now 36 fives are 180. So the HCF of these three number is 36. Now again, ये जो 36 है, इसी को लेकर हम 250 को लेंगे. 36 36 is our divisor and 252 is our dividend. Now divide this 36. 36 age up. HCF of 216, 1260, 540, 252 is 36. ये आपको थोड़ा देखने में कंफ्यूजन लग रहा होगा बट आई विल एक्सप्लेन अगेन. जब हमें दो से ज़्यादा नंबर, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, आ जाता है, फाइंड करना है एच सी एफ बाई लॉन्ग डिविजन मेथड. हम क्या करेंगे, पहले टू नंबर्स लेंगे, उन नंबर्स को सॉल्व करेंगे. जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया लॉन्ग डिविजन मेथड में क्या होगा, जो रिमाइंडर, अगर आपका ये रिमाइंडर 216 से डिवाइड हो रहा है तो कर डिवाइड. इफ नॉट देन दिस रिमाइंडर बिकम योर डिविजर एंड 216 बिकम योर डिविडेंड. फिर हमारा रिमाइंडर है 36, 36 बिकम डिविजर एंड दिस 180 इज डिविडेंड. सॉल्व हो गया 36, तो हमारा 216 और 1260 का एचसीएफ हमारा 36 है. जो फर्स्ट 36 आया, हमारा फर्स्ट एचसीएफ आया टू नंबर्स का, उसको लेकर फिर हम नेक्स्ट नंबर को लेकर सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे. नेक्स्ट नंबर भी हमारा 36 से डिविजेबल है, फिर यही सेम नंबर लेकर हम हमारा फोर्थ नंबर लेकर इसको सॉल्व करेंगे. जब ये फोर्थ से भी डिवाइड हो जाएगा इट मीन्स हमारा जो एच सी एफ एन फोर नंबर्स का क्या है 36. सो बेटा ऑन पेज नंबर 27 देयर आर ओनली 8 सम्स. यू हैव टू डू द 4 सम्स ओनली, फर्स्ट 4 सम्स इन योर कॉपी. आई एक्सप्लेन योर वर्क हियर, लेट्स टेक अ स्क्रीनशॉट. Do sum number 1 to 4 from page number 27 in HW. Copy neatly and properly. And rest of the sum, rest of sums 5 to 5, 6, 7, 8. Do it in pass with device. Okay, beta. Thank you.